नंबर 1, रोजाना सेब खाने से पेट की बीमारियां दूर रहती हैं क्योंकि इसमें फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं। नंबर 2, गर्म पानी में शहद और नींबू मिलाकर पीने से वजन तेजी से कम होता है और स्किन भी ग्लो करने लगती है। नंबर 3, प्याज काटते समय अदरक चबाने से आंखों में पानी नहीं आता क्योंकि ये सल्फर गैस को फैलने से रोकता है। नंबर 4, रात को भिगोई हुई किशमिश खाने से खून की कमी दूर होती है और शरीर में आयरन की मात्रा बढ़ती है। नंबर 5, गर्म दूध में एक चुटकी जायफल मिलाकर पीने से नींद अच्छी आती है और तनाव भी कम होता है।